वाह, हमारे पास रेड वाला ट्रैक्टर है, जेसीबी है, मिनी ट्रक भी है, सोल्जर वाला ट्रक भी है और है जॉन डियर। आज हम क्या करने वाले हैं? चलो आज हम बताते हैं कि ये जितने भी सॉयल लैंप हैं और ये कैंडल्स हैं, आज हम इन्हें लेके आएंगे। वाह, इन्हें लोड करेंगे। चलो सबसे पहले हम ये वाला ट्रैक्टर लेके चलते हैं। चलो अब हम पहुंच चुके हैं। जल्दी से ट्रैक्टर को बैक करते हैं और इसमें जल्दी से सॉयल लैंप भरते हैं। ओ माय गॉड, हमें तो जेसीबी की जरूरत भी पड़ेगी। ओ वाह, हम पहुंच चुके हैं अपने गार्डन में। जल्दी से हम इसे अनलोड करते हैं। हमें यहाँ दिए जलाने हैं, सॉयल वाली लैंप जलानी है, इसे सॉयल लैंप कहते हैं। चलो जल्दी से हम ट्रैक्टर खड़ा कर देते हैं और जल्दी से हमें और भी सॉयल लैंप्स लेके आनी है। ओ जल्दी से ये वाला ट्रक लेके चलते हैं। ये ओह वाह, हम जब पहुंच चुके हैं, जल्दी से इसे भी अनलोड करके जल्दी से फिर दूसरा वाला ट्रैक्टर ट्रॉली लेके चलते हैं। ओ चलो इसको जल्दी से साइड में खड़ा कर देते हैं। अब हमें कौन सा ट्रक यहाँ ट्रैक्टर ट्रॉली लेके जाना है? चलो हम पिद्दी वाला ट्रक लेके चलते हैं। ओ वाह, इसे हम प्यार से पिद्दी ट्रक कहते हैं क्योंकि ये बहुत छोटा सा ट्रक है। चलो जल्दी से हम इसमें भी सॉयल वाली लैंप लेके आते हैं। चलो बहुत ही कम लैंप बची हैं वहाँ पे। अब जितनी भी होगी 2 लैंप्स इसमें भी आ जाएंगी। चलो देखते हैं। ओ माय गॉड, 4 लैंप्स बची हैं। चलो अभी हम इसमें पिद्दी ट्रक में 2 लैंप्स लेके चलते हैं।
वाह, हम पहुंच चुके हैं। हमारे पास 4 लैंप्स आ चुकी हैं और 2 लैंप्स ट्रक में हैं। 6 लैंप्स आ गई हैं और अब हम जल्दी से पिद्दी वाले ट्रक को ये वाले ट्रैक्टर जेसीबी से उल्टा कर देंगे ताकि हमारी सॉइल लैंप्स आराम से अनलोड हो जाएं। ओ वाह, हो गई। ये देखिए, हमारे रेड वाले ट्रैक्टर में बहुत पावर है। ओ वाह, चलो अब हम इसको खड़ा कर देते हैं। अब हम लेके चलेंगे जॉन डियर ट्रैक्टर। चलो। हम पहुंच चुके हैं। चलो जल्दी से अब हम बचे हुए सॉइल लैंप्स लोड करते हैं। ध्यान से लोड करना, देखना कहीं टूट ना जाए क्योंकि ये मिट्टी के होते हैं। चलो जेसीबी जल्दी जल्दी से लोड करो, सिर्फ 2 बचे हैं और जल्दी से फिर हमें कैंडल भी लेके जानी है, कैंडल भी लोड करनी है। चलो अब लोड हो चुके हैं, जल्दी से चलते हैं। चलो जल्दी चलते हैं, शाम हो ना जाए, कहीं रात हो जाएगी तो फिर हमें प्रॉब्लम होगी। जल्दी से चलते हैं, रात में अंधेरा हो जाएगा। अंधेरा होने से पहले हमें लैंप्स पहुंचाने हैं, फिर हम लैंप्स जला के उजाला कर लेंगे, लाइटिंग हो जाएगी। चलो जल्दी से ट्रैक्टर बैक करो। अरे वाह, हमारी ट्रॉली तो अपने आप खुल जाती है। ये देखिए, अपने आप ये देखिए, इसने अनलोड भी कर दिया। वाह, अब हमें कैंडल लेने जाना होगा। अब हम ये ट्रैक्टर रेड वाले ट्रैक्टर से कैंडल लेके जाते हैं, लेने चलते हैं। चलो जल्दी से चलते हैं। रेड वाला ट्रैक्टर मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसका कलर। और ये जेसीबी भी है आगे से, ये देखिए ब्लू कलर का, इसमें हैंड भी लगा हुआ है। जल्दी से चलते हैं और हमारी जो कैंडल्स बची हैं वो हम जल्दी से लोड करते हैं। चलो हम पहुंच चुके हैं। यस, कितनी कैंडल्स हैं? 1 2 3 4 कैंडल्स हैं। ओ 4 कैंडल्स। मुझे लग रहा है इसमें आ पाएंगी या नहीं, मुझे तो लग रहा है कि आ जाएंगी। 1 तो हमने लोड कर ली एंड जल्दी से इन्हें भी लोड कर लेते हैं। चलो, मुझे लग रहा है कि कैंडल्स आ चुकी हैं। वाह, अरे वाह, कैंडल तो सारी आ गई हैं। अब हमारे पास कुछ नहीं है, अब यहाँ पे बिल्कुल फिनिश हो चुका है सामान, सारा कुछ हमने लोड कर लिया है। जल्दी चलते हैं, फिर नाइट में हम सॉइल लैंप्स जलाएंगे। ये चलो, हमारा रेड ट्रैक्टर, वाह, हमारा बेस्ट ट्रैक्टर है ये तो। चलो जल्दी से हम इसे भी अनलोड करते हैं, लैंप्स को भी। चलो, सुपर 7 ट्रॉली वाला ट्रैक्टर। वाह, सुपर 7 ट्रॉली वाला ट्रैक्टर बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है, रेड कलर का। यस, चलो अब हम इसे खड़ा कर देते हैं। अब हमारा जेसीबी भी बचा है, जल्दी से हम जेसीबी को भी लेके आते हैं और इसे अपनी जगह पे खड़ा कर देते हैं ताकि हम कल दूसरी चीज़ें लोड कर सकें। यस, हमारा पावरफुल जेसीबी। चलो बच्चों, मिलते हैं दूसरी वीडियो में।